हेलो दोस्तों, ये डेल बॉस प्रो लैपटॉप है। कस्टमर हमारे पास लाए हैं। कस्टमर कहना है कि काफ़ी दिन से बंद पड़ा था तो इसको अभी रिपेयर करवाए थे और 4-5 दिन चलने के बाद जो है ये प्रॉब्लम आ रहा है। ये बार बार बीप दे रहा है और बंद हो जा रहा है, पूरी तरीके से ऑन नहीं हो पा रहा है और ये चल नहीं रहा है। दोस्तों बताना चाहूँगा कि इसमें जो ये बीप का साउंड का प्रॉब्लम जो आता है और लैपटॉप बंद हो जाता है तो ये 3-4 कारणों से आता है। जैसे आपका रैम में प्रॉब्लम हो, या आपके फैन में प्रॉब्लम हो, या कहीं मदरबोर्ड पे शॉर्टिंग हो, या बैटरी ख़राब हो, या चार्जर का जो 18 वोल्ट होता है वो कम आ रहा हो, तो ये सब कंडीशन में लैपटॉप बीप मारने लगता है। और जैसा कि कस्टमर का कहना है कि अभी सर्विस करवाया था तो फ़ैन तो इसका ठीक है, और जैसा कि मैं आवाज़ से भी सुन पा रहा हूँ इसमें फ़ैन जो चल रहा है लैपटॉप ऑन हो रहा है तो फ़ैन में किसी प्रकार का प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा है। और रैम भी सही है क्योंकि इसका जो डिस्प्ले है वो बिल्कुल आ रहा है, देख सकते हैं इसका कभी कभी लोगो भी आ रहा है लैपटॉप में। तो रैम इसका बिल्कुल सही है। और जहाँ तक चार्जर की बात है तो चार्जर भी जो है इसका कहीं ना कहीं ठीक ही लग रहा है, क्योंकि लैपटॉप को ऑन होने में वोल्टेज दे रहा है, जो जैसे तुरंत बंद नहीं हो रहा है, तत्काल में बंद नहीं हो रहा है, कुछ समय के बाद बंद हो रहा है। तो चार्जर भी इसका सही है। तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि शॉर्टिंग वगैरह अंदर लैपटॉप में है, या बैटरी में प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि काफ़ी समय हो जाने के बाद बैटरी भी में प्रॉब्लम आ जाता है जिसके कारण लैपटॉप बीप मारने लगता है। तो ये सब प्रॉब्लम आता है, या कई बार फ़ैन जाम हो जाता है, इस कंडीशन में भी लैपटॉप बीप मारने लगता है। तो अगर सर्विस हो चुका है इस लैपटॉप का, जैसे कस्टमर का कहना है, तो इसमें सर्विस की दिक्कत तो नहीं है, रैम की भी दिक्कत नहीं है, चार्जर भी ठीक ही काम कर रहा है। और जैसे कि आप इस नोटिस को देख सकते हैं तो इसमें वाइट और रेड आ रहा है। अभी देखिए ये वाइट और रेड आ रहा है। तो वाइट जो होता है वो चार्जिंग का जो सप्लाई बैटरी पे जा रहा है या सीपीयू पे जा रहा है तभी वो वाइट होता है। अगर वो रेड हो रहा है इसका मतलब उसका सप्लाई कहीं ना कहीं जाके रुक रहा है, वो कंप्लीट नहीं जा पा रहा है, जिसके कारण ये रेड हो रहा है और इस पर बीप आ रहा है। और बीप के अनुसार अगर आप लैपटॉप रिपेयर करते हैं पहले से तो आपका एक्सपीरियंस हुआ कि बीप से भी पता चल जाता है एक्चुअली प्रॉब्लम है क्या, या आप इस नोटिस से भी कर सकते हैं कि एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है। तो 2-3 कारणों से प्रॉब्लम लैपटॉप में आता है। तो चलिए मैं एक बार और दोबारा ऑन करके देखता हूँ और कितना टाइम तक ये ऑन रहता है इसको कंफर्म कर लेते हैं। उसके बाद एक्चुअल प्रॉब्लम इसका क्या है फिर चेक करेंगे। तो देख सकते हैं ये लैपटॉप जो है ऑन होता है और देख सकते हैं ये बंद हो गया अभी। तो प्रॉब्लम अभी बिल्कुल पूरी तरीके बंद नहीं हुआ है, देख सकते हैं ये ऑन हो रहा है, शायद प्रोसेसिंग में है। क्योंकि अगर बिल्कुल बंद हो जाता तो इसकी डिस्प्ले की लाइट चली जानी चाहिए, लेकिन वो नहीं जा रहा है और कहीं ना कहीं ये बीप दे रहा है और लाइट का सिंबल भी जो है वो बार बार रेड हो रहा है। तो कहीं ना कहीं इस लैपटॉप में शॉर्टिंग का प्रॉब्लम है, चाहे वो बैटरी में हो सकता है या मदरबोर्ड में हो सकता है, कहीं ना कहीं इसमें शॉर्टिंग है जिसके कारण ये प्रॉब्लम आ रहा है। सर्विस में क्या होता है कि लैपटॉप को साफ़ सुथरा कर दिया जाता है, धूल डस्ट वगैरह जो होता है वो हटा दिया जाता है और पेस्ट वगैरह डाला जाता है, वो फुली रिपेयर नहीं किया जाता है। अगर कई लैपटॉप का कंडीशन बढ़िया होता है तो कई चल जाते हैं, कई में प्रॉब्लम आ भी जाते हैं, जैसे काफ़ी दिन रखने से शॉर्टिंग वगैरह होता है, कई कंपोनेंट में लग जाता है। तो ये सब कंडीशन में लैपटॉप कुछ दिन चलने के बाद जो है बीप मारने लगता है। जैसे अभी लैपटॉप को आपके सामने कई बार ऑन किए हैं तो ये ऑन तो हो जा रहा है लेकिन ये बीप साउंड मार रहा है। तो आपको प्रॉब्लम बता ही दिया मैंने कि 3-4 कारणों से प्रॉब्लम आता है लैपटॉप में। तो आप इसको चेक कर सकते हैं, अगर आपके पास ये प्रॉब्लम है तो आप रैम अगर डिस्प्ले आ रहा है तो रैम को चेक करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप फ़ैन चेक कर लें और एक बार चार्जर भी चेंज करके चेक कर लें। अगर ये तीनों से भी प्रॉब्लम आपका सॉल्व नहीं होता है तो खास करके आप एक बैटरी पे ध्यान दें, क्योंकि बैटरी क्या होता है कि काफ़ी सालों से लैपटॉप में चलता रहता है और चार्जर पे हम चलाते हैं, बैटरी पे यूज उतना नहीं करते हैं, तो बैटरी पे हम उतना फोकस नहीं दे पाते हैं। कई बार बैटरी भी डिस्चार्ज हो जाती है या बैटरी ख़राब हो जाता है। इस कंडीशन में भी लैपटॉप में बीप साउंड आता है, लैपटॉप ऑन होता है और लैपटॉप सही से चल नहीं पाता, बीच में कभी शट डाउन हो जाता है। तो ऐसा प्रॉब्लम कई बार बैटरी से भी आ जाता है लैपटॉप में। तो अभी तो लैपटॉप हमारा सही चल रहा है, तो जैसे ऑन हो जा रहा है, कई बार पूरा लोगो भी आ जा रहा है, जो मेन मेन्यू है वो भी आ जा रहा है। तो इस हिसाब से लैपटॉप का रैम, फैन और चार्जर ये तीनों ओके हैं। देख सकते हैं यूज़र तक अभी पहुंच चुका था हमारा लैपटॉप, लेकिन इसके बाद जो है ये फिर से स्लीप मोड में चला गया है। अब देख सकते हैं पूरा लोगो भी आ चुका है
और बिल्कुल ऑन हो चुका है। यहाँ से एक बार हम जाके बैटरी को चेक कर लेंगे, क्योंकि यहाँ से आपको बैटरी का भी सिंबल पता चल जाएगा। अगर इसमें कटा हुआ निशान आता है तो बैटरी में प्रॉब्लम हो सकता है। जहाँ तक अगर ये पूरा मेनू पे आ चुका है तो लैपटॉप की कंडीशन बढ़िया है, चार्जर भी ठीक है, रैम भी ठीक है, फ़ैन भी सही चल रहा है। थोड़ा बहुत फ़ैन में प्रॉब्लम आ सकता है, लेकिन ये देख सकते हैं बंद हो गया है ये। तो फ़ैन जैसे कोई आवाज़ अभी वगैरह नहीं कर रहा है, बिल्कुल कंडीशन में फ़ैन चल रहा है, तो फ़ैन में हमारा प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए अब हम इसे एक बार ओपन करके चेक करेंगे कि इसका एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है। तो इसके लिए आपको ये जो लाइट इंडिकेटर नोटिस वाला देख रहे हैं, इसमें अगर आपका लैपटॉप में बार बार रेड जल रहा है और 4 से 5 बार अगर आ रहा है नोटिस और इस तरीके से ऑन हो रहा है, तो इसमें ज़्यादातर प्रॉब्लम आपकी बैटरी कर सकती है, क्योंकि बैटरी का काफ़ी समय हो जाने के कारण बैटरी में प्रॉब्लम अक्सर आ जाता है। तो ये देख सकते हैं हमारी बैटरी है और ये डेल वेस्ट्रो का यहाँ से आपको ओपन हो जाएगा बैटरी। ये मॉडल नंबर देख सकते हैं इसका। तो चलिए बैटरी को ओपन करके देख लेंगे कि बैटरी में एक्चुअली प्रॉब्लम है, क्योंकि जहाँ तक ये लैपटॉप ऑन हो रहा है तो मुझे ज़्यादातर लग रहा है कि बैटरी में ही प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये हमारी बैटरी है और देख सकते हैं बैटरी में वाटर डैमेज का कुछ सिंबल सा लग रहा है, जैसे जब पानी जो सूख जाता है नमक छोड़ देता है, इसमें डस्ट सा लग रहा है, देख सकते हैं इसमें ये जमा हुआ है। तो इस कंडीशन में कहीं ना कहीं बैटरी कभी ना कभी वाटर डैमेज हुआ होगा और जिसके कारण भी प्रॉब्लम आ सकता है। तो चलिए इस बैटरी को ओपन करके देख लेंगे इसमें कोई बैटरी कामयाब है या नहीं है। अगर कामयाब है तो जो बैटरी अगर ख़राब होगा उसे हम एक्सचेंज कर देंगे दूसरी बैटरी से, तो प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो सकता है। ये हमारे पास एक डेल का ही बैटरी है जिसका कंडीशन ठीक था, लेकिन कुछ समय कम चल रहा था, तो इसकी बैटरी हम इसमें एक्सचेंज कर देंगे तो ये ठीक हो जाएगा। और बैकअप तो ज़्यादा नहीं देगा, लेकिन अच्छा चल जाएगा ये, क्योंकि डेल की बैटरी जो है ओरिजिनल आती है, ओरिजिनल बैटरी है ये। चलिए ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद देख सकते हैं दोस्तों बैटरी का जो है बहुत बुरा हाल है, सारी की सारी शायद बैटरी ख़राब हो चुकी है और इसमें देख सकते हैं लिक्विड जैसा कुछ आ रहा है और सारी बैटरी से लिक्विड बाहर आ रहा है। तो या तो पानी जो है इसमें जमा हुआ है और शॉर्ट सर्किट के कारण ऐसा कार्बन सा जम गया है इसमें, देख सकते हैं बैटरी की कंडीशन। तो दोस्तों इस कंडीशन में बैटरी एक्सचेंज या रिपेयर नहीं करेंगे, नया ले लेंगे, तभी लैपटॉप जो है हमारा सुरक्षित रहेगा और बीप का साउंड नहीं आएगा, क्योंकि आईसी के चारों तरफ भी देख सकते हैं बबल डॉट जैसा दिख रहा है। तो इस कंडीशन में आईसी भी हमारा हो सकता है कि ख़राब हो गया होगा या शॉर्ट हो रहा होगा, जिसके कारण लैपटॉप बीप मार रहा है। तो एक्चुअली प्रॉब्लम का पता चल गया।